हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन टॉक पर। मैं हंसिका और आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी सिरप ग्रीलिंगटस बीएम के बारे में, जो कि एक ब्रोंकोडायलेटर और म्यूकोलाइटिक का काम करता है। हम जानेंगे कि सिरप ग्रीलिंगटस बीएम के क्या क्या फ़ायदे हैं, इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, कब किया जाता है और इसके साइड इफ़ेक्ट्स, प्राइस, पैकिंग, इंग्रेडिएंट्स आदि के बारे में भी बात करेंगे। पर उससे पहले प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके पैकिंग और प्राइस के बारे में। तो ये कुछ इस तरह की कांच की बोतल में 100 ml की पैकिंग में आता है और 100 ml के लिए इसका मार्केट प्राइस इस समय 116 रुपये 49 पैसे है और वर्डेक्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा इसको बनाया गया है। बात करें ग्रीलिंगटस बीएम में मौजूद इंग्रेडिएंट्स की, तो इसमें टर्ब्यूटालिन सल्फेट 2.5 मिलीग्राम और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 8 मिलीग्राम की मात्रा में ईच 5 ml सिरप में पाया जाता है। बात करें इसके फ़ायदों के बारे में, तो दोस्तों सिरप ग्रीलिंगटस बीएम एक ब्रोंकोडायलेटर और म्यूकोलाइटिक एजेंट का काम करता है। इसका उपयोग खांसी, ब्रोंकियल अस्थमा जैसी परेशानियों के इलाज में किया जाता है। ग्रीलिंगटस बीएम सिरप का इस्तेमाल ब्रोंकोस्पाज्म के कारण होने वाली परेशानियों से छुटकारा दिलाने के लिए किया जाता है। सांस लेने में तकलीफ़ होना, छींक आना, छाती में जकड़न होना और कफ जैसी समस्या से आराम दिलाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। प्रोडक्टिव कफ के उपचार में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अस्थमा और एलर्जिक ब्रोंकाइटिस जैसी परेशानियों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद टर्ब्यूटालिन सल्फेट फेफड़ों तक पहुंचने वाले एयरवे को आराम पहुंचाकर और उन्हें ओपन करके सांस लेना आसान बनाता है। इसका उपयोग सीओपीडी यानी कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ के इलाज के लिए भी किया जाता है। इसमें मौजूद ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड म्यूकस को पतला करता है, जिससे बलगम को बाहर निकालना आसान हो जाता है। ये एक एक्सपेक्टोरेंट और म्यूकोलाइटिक एजेंट की कैटेगरी से रिलेट करता है। ये छाती के जमाव को रोकता है और सांस नली के बलगम को बाहर निकालता है। दोस्तों, बात करें कि इसे इस्तेमाल कैसे करना है, तो ग्रीलिंगटस बीएम सिरप को एडल्ट्स में 5 ml दिन में 3 बार दिया जाता है। अलग अलग उम्र और अलग अलग प्रॉब्लम्स के लिए इसकी खुराक अलग अलग हो सकती है, इसीलिए इसे अपने डॉक्टर से परामर्श लेकर ही इस्तेमाल करें। छोटे बच्चों में इसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, तो ग्रीलिंगटस बीएम सिरप के इस्तेमाल के बाद कभी कभी बेचैनी होना, उल्टी आना या पेट में जलन जैसी समस्या आ सकती है। कोई भी सीवियर साइड इफ़ेक्ट्स होने पर तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो दोस्तों, ये तो थी छोटी सी जानकारी सिरप ग्रीलिंगटस बीएम के बारे में। आई होप आप लोगों को पसंद आई हो और आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहे।